अरे तो तबीयत खराब हो रही, जुकाम हो रहा है, तबीयत खराब हो रही तो मेरी भी तबीयत खराब करेगा कि कोरोना वायरस कराएगा। हेलो गाइस, नमस्ते सबको, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। बताओ 8th क्लास के बच्चे को स्टॉप पे छोड़ना जाना और लेना, इतने पे तो मैं लाल किले से गुड़गांव अकेला आ जाता हूँ। मेरे को कोई आने नहीं देता, ठीक है? लाल किले से गुड़गांव मैंने 3rd क्लास में ही बोल दिया था। मेरे को ना राजगढ़ में रहते थे हम, दिल्ली में। मेरे को दादा लेने आते थे, तो मैंने कह दिया था दादा कोई नहीं, आप घर पे बैठो, मैं आ जाऊंगा। दादा कह रहे ठीक है। फिर मैं आता था खुद घर, और तेरे को कुछ ज्यादा ही घर वालों ने वो कर रखा है। क्या क्या लड़की बना रखा है। तो गाइस अभी उठा हूँ मैं, एंड अब कर रहा हूँ मैं ब्रेकफास्ट। कोई भी घर पे नहीं है, आज भी अकेला हूँ मैं। मम्मी गई है अपनी एकेडमी, लक्ष्य गया है स्कूल, बस मैं और कहाँ गई, अरे डेजी बाहर होगी, तो डेजी और मैं ही है घर पे। तो अब देखते हैं क्या होता है, बाकी अभी करते हैं ब्रेकफास्ट। तो ये रहा ब्रेकफास्ट, पराठा, तो जल्दी से खाते हैं। यार मेरा पता है आज ना घर में मन सा नहीं लग रहा है यार। मैं सोच रहा हूँ कहीं बाहर जाए, पर बाहर भी कहाँ जाए साला, पता नहीं, मन बेचैन सा हो रहा है मेरा। और कोई रीज़न भी नहीं है ऐसी, मतलब मैं खुद सोच रहा हूँ कि क्यों हो रहा है मन बेचैन सा, पता नहीं, अजीब सा लग रहा है, सैड सा लग रहा है आज मेरा। आ चुका है लक्ष्य, और नीचे चले जा, ई नहीं तो जेड चले जा, जेड सेक्शन में। अबे भाई तो ए से ए होने में क्या हो रहा है भाई? बच्चे तो सब कच रही हैं, पर ई में क्यों कराना तेरे को? ई में तो मेरे सारे दोस्त हैं, वो जो मेरा बेस्ट फ्रेंड है वहाँ का, हाँ वो भी उसी सेक्शन में। अच्छा, और वो जितेंद्र भी उसी सेक्शन में। मतलब सारे दोस्त तेरे, सारे के सारे दोस्त उसी सेक्शन में। नहीं सारे दोस्त तेरे नालायक है, मतलब नालायक ई सेक्शन वाले। इसको तो भाई सही बन रहा है। खाने का लेने जा रहा हूँ मैं, कह रहा हूँ डोसा पता चल गया इसको, पहले ही छुपा लेता है। ये मेरा तो आता है ना, यू डोसा यू अगर यू कुछ करता है तो यू डोसा पीछे हो, चल ओए पीछे हो। ये आ गया हम दोनों का लंच, तो अब इसको अंदर लेके जाऊंगा। देखो कुछ नया ट्राई कर रहा हूँ मैं, फोन इससे गिर सकता है बट हाँ भाई डेजी लक्ष्य देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। गिर गया कौन से उंगली से ऐसे रख के। ओहो, कभी कभार हो जाता है। तो अब करते हैं लंच गाइस। ये रहा अपना, क्या मिला है? JBL का। किस लिए मिला है बताइए जरा। सांस लेने से पहले पानी पी के आ रही हूँ। क्या बात है, मम्मी ने भी गिफ्ट जीत लिया, बस मैंने नहीं जीता आज तक कुछ। इवेंट था आज हमारी एकेडमी में, तो उसका मिला। क्या है? इवेंट था, इवेंट तो सारी लड़कियों को मिला? 4-5 डब्बे थे, इतने बड़े 2 बैग में। अच्छा, सबको मिला है। ये है कि सत्य ऐसे होता है। ईयरफोन्स क्या होता है? लड़कों के साथ ऐसे होता है। अबे एक और सैटरडे को है, लेकिन उसमें जो मेकअप होने वाला है ना, मतलब मुझे हेयर के लिए नाम डाला है, उसमें मॉडल अपनी होनी चाहिए, पर वो ही नहीं है। लक्ष्य को ले जाओ, लड़की चाहिए। ओके। वो अजीब से हेयर स्टाइल नहीं देखे, जो घोसला कुछ भी बना देते हैं, वो वाला वो होएगा, प्रॉपर पैटर्न जो होगा, और फिर वो हमारे मतलब पूरा फोटोग्राफर वगैरह सब आएगा, लेकिन मॉडल नहीं है, अगर नहीं हुई तो उसका भी सर्टिफिकेट मिलेगा। जा रहा है क्या? गरीबी में तू भी साथ छोड़ रहा है? ठीक है भाई, यही दोस्ती, यही प्यार। साला कॉलेज क्यों नहीं खुल रहा है भाई? घर पे कब तक पड़े रहूं मैं? और इतने दोस्त भी नहीं है मेरे कि भाई रोज बाहर घूम सकूं। गाइस अब चलते हैं घर के काम से बाहर मम्मी के साथ, तो आओ चलें। यहाँ पे अलग ही भसड़ मची रहती है हमेशा। नींबू का रेट चल रहा? 70 रुपए पाव। इतना महंगा कैसे? चांद पे उगाने से? अब ये चांद पे उग रहा है।
भाई साहब बहुत फेमस हो गया नींबू आजकल, हर कोई इसी बारे में बात कर रहा है। प्याज के बारे में बताता है। कभी धनिया, कभी प्याज, कभी ओ अमरूद। अमरूद नहीं है, पता है मुझे। खाएगा? नहीं इतना टेस्टी बनता है। नहीं, तुम मत खाओ, तुम तो पागल हो। कैसे दिया भैया? पूछा क्यों फिर? कीमत से महंगी पड़ती है ये सब्जी, तो तुम खाते नहीं। टिंडे कोई भी सब्जी बनाने लगो। सही है फिर तो चिकन ला के रखो और क्या। राक्षस तो कभी वेज भी खा लिया करो। गाइस सब्जी का भार उठा रहे हैं। बाय द वे आम ले लिए देखो, कल बनेगा मैंगो शेक, मजे आ गए। आखिर वो वाला मौसम आ ही गया, इसी का ही तो इंतज़ार करता हूँ मैं पूरे साल। अगर तुम बता ना पाओ तो आम मेरे फेवरेट फ्रूट हैं, इसीलिए मैं इतना एक्साइटेड हो रहा था। लो जी मैंगो शेक के लिए। Told you from the go, I need you to stay with me, loyal and faithfully, ever so gracefully touching my soul. I know that you pray for me, try make a way for me, girl. You know I'ma always hold you close. तो गाइस अभी बाहर बैठा है लक्ष्य, तो उसके साथ प्रैंक करते हैं एक छोटा सा। मैंने सोचा क्या करते हैं, मैं ना उसके पीछे जाके छींक मारने की एक्टिंग करूँगा, हैं ऐसे करूँगा और ना ये छिड़क दूँगा, तो ऐसा लगेगा कि मेरी छींक में से उसके मतलब पीछे ये गिर गया है, मतलब मेरा मतलब थूक या क्या समझ लो तुम, ठीक है। तो ये रहा, मैं इसको ऐसे स्प्रे कर दूँगा चुपचाप से और इसको कहीं छुपाना पड़ेगा, तो देखते हैं। बट अभी चलते हैं बाहर और करते हैं ये प्रैंक और देखते हैं लक्ष्य का रिएक्शन देते हैं। जो लक्ष्य को प्रैंक करना है, मैं ना छींकूँगा तो ना मैं उसको ये छिड़क दूँगा, ठीक है, जिससे कि लगे कि वो है। तो इससे मजा नहीं आएगा, बोले क्या कुछ टाइप होता है ना, बोले दम पे काम की नहीं है क्या अपने पे? ऐसे करके निकल गई वो वाला का। हैं? खुशबू आ रही है, पर खुशबू आई ना अभी। ठीक है तो गाइज ये लगाने वाला हूँ मैं, ठीक है। पानी का कैंसिल है, अब ये सोप ले लिया हमने। क्या हुआ? दोले क्या हो गया? देखो झूठ बोल रहा है ऐसे गाइस मैंने ना चीख के ना हाथ में लगा दी। इसने मेरा ठीक है, इसने तनी क्या पूछो ना क्या है? तेरे को क्या है? आए हाय हाथ में अभी भी लग रहा है चीख। बदतमीज सा। तो क्या हो गया? बड़ा मजाक नहीं कर रहा। अरे तो तबीयत खराब हो रही है, जुकाम हो रहा है, तबीयत खराब हो रही तो मेरी भी तबीयत खराब करेगा कि कोरोना वायरस कराएगा? लक्ष्य तेरे को एक कायदे की बात बताऊं, इट वॉज अ प्रैंक। सोप मैंने इस्तेमाल करा था, ये रहा सोप। इधर मुंह देख थंबनेल के लिए। भाई साहब मस्त, एकदम मस्त। लक्ष्य अब और भी प्रैंक होने वाले हैं, मतलब प्रैंक वॉर्स चालू होने वाला है अब हमारे घर में। ओ एक और आइडिया गाइस, 25 लाइक्स और मैं कर दूंगा। तेरे लिए बर्गर आया है। और सुबह सुबह लक्ष्य सो रहा और मैं बाल्टी भर के पानी लाऊं और तेरे में डाल दूंगा ना, तो तू बेफालतू मेरे को पेल ले। पेलूंगा नहीं। अगर प्रैंक वॉर अगर मैं करूंगा ना तो फिर प्रैंक वॉर तेरा भी पूरा हक है करने का, ये है रूल। गाइस आज बन रही है नूडल्स चाउमीन डिनर में। तो लक्ष्य कुछ मैसेज अगला? प्रैंक वॉर्स बेटा चालू है, ठीक है ना? वर्ल्ड वॉर 3 से ही बड़ी प्रैंक हो रही है, ठीक है? तो गाइज अब लक्ष्य कह रहा है कि वो भी प्रैंक करेगा, तो अब फिर मैं उसके बदले में करूंगा, फिर वो उसके बदले में करेगा, तो ऐसे करके हम प्रैंक वॉर्स करने वाले हैं। हाँ भाई क्या करेगा तू? क्यों बताऊं? अच्छा देख लेना मेरे चैनल पे जाके। ओ क्या बात है। चल रहा है यहाँ। हैं? बना तो फिर कोई चैनल चल रहा है तो यहाँ। बना लो वीडियो डालो। खाना खजाना बना लो। इतना बढ़िया भी नहीं बनाती ना खाना।
जो खजाने में उड़े। तो खाना चिल्लर बना लो। इतना बुरा भी नहीं बनाती जो चिल्लर में जाए। तो गाइस यार आज ट्यूसडे था, मेरे दिमाग से निकल गया, मंदिर जाना था। तो अब देखते हैं, लास्ट 1 घंटा बचा मंदिर का, खुला मिल गया तो हो आएंगे। तो गाइस हम ना पैदल चल रहे हैं। तो लक्ष्य कह रहा है उसके फ्रेंड को, मयूब को, वो यहीं रहता है, उसका घर यहीं है। तो वो कह रहा है मैं ना अभी आऊँगा तेरे घर के सामने, तो तू छज्जे में आ जाइयो। क्यों बुला रहा भाई छज्जे में? ऐसे भाई बात कर लूंगा, हाय भाई बोल दूंगा। हाय भाई बोल देगा। अभी उसके घर से ही होकर आ रहा तू? नहीं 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 कहता। पर गेम तो उसके साथ ही खेलता रहता पूरे टाइम। और तो गेम असलियत थोड़ी होती है। ए यार लक्ष्य, कभी कभी मुझे लगता है तू बढ़ता ही नहीं है, तेरी अकल वहीं की वहीं है 4 साल वाली। देखो भाई ये जो लोग कहते हैं भाई और जो बड़े हो गए बम बड़े हो गए, कुछ बड़े नहीं हुए, ठीक है। हर कोई पहले बच्चा ही था। बेटा तुम कभी बड़े होगे नहीं, अबे घर के जो छोटे होते हैं ना वो कभी बड़े होते ही नहीं। अबे चल। काम तो सारा बड़े करते हैं। क्यों गाइस? बड़े भाई बड़े छोटों को करने नहीं देते। हाँ, जैसे बस स्टॉप से घर जाना है ना। हाँ मैं भी यही सोचता था। तो गाइस पहुंच चुके हैं मंदिर, अब जल्दी से अंदर चलते हैं। तो गाइस अब करते हैं पेट पूजा। तो आज बने हैं नूडल्स अपने घर के, तो वो जल्दी से खाते हैं आज का डिनर। तो ये है आज का डिनर, अब करते हैं। तो गाइस यहाँ होता है आज का ब्लॉग खत्म। तो ये था आज का ब्लॉग। अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो ब्लॉग को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, इंस्टाग्राम को कर देना फॉलो। एंड मैं मिलूंगा आपसे कल। इट्स मी गौतम आद्रे साइनिंग ऑफ, बाय बाय।